अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं अपने यूट्यूब चैनल गेट विद लर्न की जानिब से आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। हमारे इस चैनल का मकसद मेरी वो तमाम स्टूडेंट्स जो आजकल लॉकडाउन की वजह से घरों पर मौजूद हैं और वो क्लासेस अटेंड करने के लिए नहीं आ सकते, उनको कंप्यूटर की तालीम देना है। इसके अलावा वो तमाम अफराद जो कंप्यूटर सीखना चाहते हैं लेकिन कहाँ से और कैसे, यानी उनके सामने कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। इसके अलावा वो तमाम अफराद बिलखुसूस ख़वातीन जो कंप्यूटर सीखना चाहती हैं लेकिन वो सारा दिन मसरूफ़ रहती हैं और वो अपने बिज़ी स्केजुअल में से कुछ टाइम निकाल कर एक ऐसी वीडियो देखना चाहती हैं जिस वीडियो को देखने के बाद कंप्यूटर से रिलेटेड उनकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा हो और उनको ये महसूस हो कि वो कंप्यूटर ईज़िली सीख सकती हैं। ऐसे वो तमाम अफराद जो कंप्यूटर सीखने के बाद जॉब करना चाहते हैं या अगर वो जॉब नहीं भी करना चाहते तो ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं। ऐसे वो तमाम अफराद जो कंप्यूटर सीखने के लिए किसी कॉलेज, यूनिवर्सिटी या किसी भी इंस्टीट्यूट में एडमिशन नहीं ले सके, तो फिर आप इसी चैनल पर आकर अपने इन तमाम ऑब्जेक्टिव्स में से एक ऑब्जेक्टिव पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा ये चैनल उन अफराद के लिए भी है जो कंप्यूटर सिर्फ इसलिए सीख रहे हैं ताकि कंप्यूटर से रिलेटेड उनकी इन्फॉर्मेशन में इजाफा हो, और ऐसे अफराद के लिए भी ये चैनल यूज़फुल हो सकता है जो कंप्यूटर पहले से ही जानते हैं लेकिन मज़ीद मालूमात हासिल करना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर टाइपिंग की डेफिनेशन से कि कंप्यूटर टाइपिंग क्या है। कंप्यूटर टाइपिंग का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि आपने कीबोर्ड से टाइप करना है। कंप्यूटर टाइपिंग का मतलब ये है कि आपने कीबोर्ड पर मौजूद वर्ड्स को एक स्पेसिफिक तरीके से टाइप करना है। यहाँ पे स्पेसिफिक तरीके का मतलब ये है कि कीबोर्ड पर जो भी बटन्स मौजूद हैं उन बटन्स को टाइप करने के लिए आपने किन किन फिंगर्स को यूज़ करना है, यानी कि कौन सी फिंगर किन लेटर्स के लिए इस्तेमाल होगी। इसके अलावा टाइप करने के लिए आपने अपना कंसंट्रेशन टाइपिंग के साथ साथ कीबोर्ड की तरफ नहीं रखना। आपका ध्यान कीबोर्ड की तरफ नहीं होना चाहिए, आपने मॉनिटर की स्क्रीन की तरफ देखना है। अब हम ये देखेंगे कि कंप्यूटर टाइपिंग इम्पॉर्टेंट क्यों है। कुछ एग्जाम्पल्स की मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगी कि कंप्यूटर टाइपिंग सीखना क्यों ज़रूरी है। अगर आप कंप्यूटर ऑपरेट करना जानते हैं, यानी कंप्यूटर बेसिक्स के बारे में आपको नॉलेज है, लेकिन टाइपिंग करने के दौरान आप कीबोर्ड पे मौजूद लेटर्स को ढूंढ के टाइप कर रहे हैं या टाइपिंग करने में आपको प्रॉब्लम है, आपको टाइम लगता है, तो इसका मतलब है कि आप कंप्यूटर प्रॉपरली ऑपरेट नहीं कर रहे। कंप्यूटर ऑपरेट करने के दौरान जो टाइपिंग की स्किल होती है वो एक प्लस पॉइंट होती है। इसी वजह से कंप्यूटर आप प्रॉपरली उसी वक्त सीख पाएंगे जब आपको कंप्यूटर की टाइपिंग की अच्छे तरीके से प्रैक्टिस हो जाएगी। पेरेंट्स बच्चों के लिए रोल मॉडल होते हैं। बच्चे हमेशा अपने पेरेंट्स को फॉलो करते हैं। अगर आप अपने बच्चों को खुद टीच करते हैं, इवन कंप्यूटर भी आप उनको खुद सिखा रहे हैं, लेकिन आपकी अपनी टाइपिंग स्किल नहीं है, यानी कीबोर्ड से कोई भी लेटर टाइप करने के लिए आपको ढूंढना पड़ता है, तो बच्चा भी आपको फॉलो करेगा, वो भी टाइपिंग नहीं सीख सकेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा एक अच्छा टाइपिस्ट बन जाए, तो इसके लिए आपका भी कीबोर्ड की कीज से फैमिलियर होना ज़रूरी है, यानी आप खुद भी कंप्यूटर टाइपिंग सीखें। आपके लिए भी टाइपिंग इम्पॉर्टेंट है। अगर आप स्टूडेंट हैं और असाइनमेंट्स बनाने के लिए आप कोई भी सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करते हैं, असाइनमेंट्स बनाने की वजह से आपकी इतनी प्रैक्टिस हो चुकी है कि आपकी टाइपिंग स्पीड बढ़ चुकी है, फास्ट टाइप करते हैं आप, लेकिन आपको टाइपिंग टेक्निक्स के बारे में नॉलेज नहीं है, तो फिर टाइपिंग सीखना आपके लिए भी ज़रूरी है। क्योंकि एक असाइनमेंट जिसको कंप्लीट करने में आपको तकरीबन 1 घंटे का टाइम लग जाता है, अगर आपको टाइपिंग टेक्निक्स आ जाती हैं तो वही असाइनमेंट आप 15 मिनट में या 10 मिनट में भी बनाकर अपना टाइम बचा सकते हैं। अगर आप बिजनेसमैन हैं और अपनी
प्रोडक्ट्स को आपको मार्केट करवाना होता है। तो प्रोडक्ट्स को मार्केट करवाने के लिए आपको हर प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन टाइप करनी होती है। अगर तो आपको टाइपिंग आती है तो ये काम आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा, नहीं तो ज़रूरी है कि आप टाइपिंग सीखें ताकि आप अपना काम किसी और से ना करवा सकें। बिल्कुल इसी तरीके से अगर आप में से बहुत ज़्यादा अफराद अपने पर्सनल डाटा को कंप्यूटराइज्ड करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि ये काम फास्ट हो और उनको किसी और को भी ना कहना पड़े, तो उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट है कि वो कंप्यूटर टाइपिंग सीखें। मैं उम्मीद करती हूँ कि इन चंद एग्जाम्पल्स की मदद से कंप्यूटर टाइपिंग की इम्पॉर्टेंस कंप्यूटर ऑपरेट करने के दौरान आप सबको क्लियर हो गई होगी। अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ। तो अब हम ये देखते हैं कि टाइपिंग सीखने के बाद एक टाइपिस्ट के लिए जॉब का स्कोप क्या हो सकता है, यानी वो किस किस तरह की जॉब्स कर सकता है। अगर आप प्रॉपरली टाइपिंग सीख लेते हैं तो उसके बाद ये कुछ जॉब्स हैं जिनके बारे में मैं आपको बता रही हूँ, वहाँ आप इजीली काम कर सकते हैं। जैसे डाटा एंट्री जॉब्स होती हैं। डाटा एंट्री जॉब्स में ऑफलाइन डाटा एंट्री भी होती है, ऑनलाइन डाटा एंट्री भी होती है। ऑफलाइन डाटा एंट्री की सूरत में डिफरेंट कंपनीज़ ने अपना रिकॉर्ड एंटर करवाना होता है, तो आप उस सूरत में डाटा एंट्री कर सकते हैं उनके लिए। और ऑनलाइन डाटा एंट्री की सूरत में डिफरेंट ऑनलाइन कंपनीज़ हैं, जैसे फाइवर है, अपवर्क है। इसमें ज़रूरत होती है टाइपिस्ट की, जैसे 24 आवर्स में 50 पेजेस या 75 पेजेस अगर आप टाइप कर सकते हैं तो फिर आप डाटा एंट्री जॉब्स के लिए इजीली अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आप ऑफिस जॉब्स भी कर सकते हैं, क्योंकि ऑफिशियली हमें डॉक्यूमेंट्स टाइप करने पड़ते हैं, लेटर्स वगैरह बनाने होते हैं, एप्लीकेशंस टाइप करनी होती हैं, जिसके लिए टाइपिंग काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। बुक कंपोजिंग का भी इसलिए स्कोप है कि अक्सर राइटर्स ने अपनी बुक्स वगैरह टाइप करवानी हो और अगर उनकी अपनी स्पीड अच्छी ना हो, लेकिन वो किसी भी टाइपिस्ट को हायर कर सकता है। तो आपकी अगर टाइपिंग स्पीड अच्छी है तो आप बुक कंपोजिंग के लिए भी टाइपिंग का काम कर सकते हैं। फिर ब्लॉगिंग है कि अगर आप खुद ब्लॉगर हैं या अगर कोई और ब्लॉगर है या वेबसाइट के लिए आपने ब्लॉगिंग करनी है, आपने कोई टेक्स्ट एंटर वगैरह करना है, तो फिर आप ब्लॉगिंग का काम खुद भी कर सकते हैं। या अगर कोई ब्लॉगर है और उसने टेक्स्ट टाइप करवाना है तो वो टाइपिस्ट से कांटेक्ट कर सकता है। तो ये जो 3-4 मैंने आपको कैटेगरीज बताई हैं, तो आप इन कैटेगरी में से किसी भी एक कैटेगरी के लिए अगर आपकी टाइपिंग स्पीड अच्छी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं और आपकी इनकम इनमें से किसी एक कैटेगरी में काम करने के बाद अच्छी होती है। तो अब हम बात करते हैं कि टाइपिंग के लिए किन किन रूल्स को फॉलो करना ज़रूरी है। सबसे पहला तो ये है कि आपने कीबोर्ड की तरफ कभी भी नहीं देखना। ये बात जो मैं आपको अपनी इस वीडियो में बिल्कुल शुरू से कह रही हूँ, इस बात पे मैं फोकस कर रही हूँ। आपने जब भी टाइप करना है आपने कीबोर्ड की तरफ नहीं देखना, आपका कंसंट्रेशन मॉनिटर होना चाहिए, आपने मॉनिटर की स्क्रीन की तरफ देखना। इसके अलावा आपने कंफर्टेबल पोजीशन में नहीं बैठना, आपने बिल्कुल सीधा होके बैठना है, बिल्कुल सीधा देखना है। स्टार्ट में आप हो सकता है कि थोड़ा बहुत थक जाएं, लेकिन जब आप यूज्ड हो जाते हैं तो फिर सीधा बैठ के आपको कभी भी थकावट नहीं होती, आप कभी भी नहीं थकते। प्रैक्टिस, आपको मालूम है हर काम के लिए प्रैक्टिस सबसे इम्पॉर्टेंट होती है। तो अगर आप रोज़ प्रैक्टिस करेंगे, अगर आप रोज़ आधा घंटा भी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो वो भी ठीक है, लेकिन अगर 1 घंटा की जाए प्रैक्टिस तो बहुत अच्छी बात है। फिर आप 1 हफ्ते से 10 दिन में इजीली कंप्यूटर टाइपिंग सीख सकते हैं। ब्रेक लेने का मतलब ये है कि जब आप टाइप कर रहे हो और थोड़ा सा आपको लग रहा हो कि ये स्टार्ट में होता है, आप थक गए हैं, या स्टार्ट में जब हम टाइप कर रहे होते हैं तो हमारी उंगलियां थक जाती हैं, मसल्स जो हैं वो हमें फील हो रहा होता है कि उनमें वो खिंचे हुए से हैं, प्रॉब्लम है। तो इस वजह से थोड़ी देर के बाद अगर आप ब्रेक ले लें
तो आप फिर दोबारा ठीक हो जाते हैं, फिर आप टाइप कर सकते हैं। ऐसा शुरू में होता है, लेकिन उसके बाद फिर आप आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाते हैं। एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इस पे आपने फोकस करना है। एक्यूरेसी का मतलब ये है कि गलतियाँ मत करें, या गलतियाँ स्टार्ट में कम से कम करें। स्पीड की तरफ फोकस करने के बजाय आपने एक्यूरेसी की तरफ फोकस करना है कि टाइप करने के दौरान आपकी मिस्टेक्स कम होनी चाहिए। ये नहीं कि स्पीड बढ़ाने के चक्कर में आपने एक्यूरेसी को इग्नोर कर दिया। तो एक्यूरेसी इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट। एक्यूरेसी की तरफ आपने ख़ास तौर पे तवज्जो देनी है। इसके अलावा टाइपिंग सीखने के लिए अपनी किसी भी किस्म की कोई जल्दी नहीं करनी है, सुकून से सीखने वाला काम है। और अगर आप एक दफ़ा जब शुरू कर लेते हैं तो ये बिल्कुल भी बोरिंग नहीं होता। इसको सीखने में भी और बाद में फर्दर इसकी प्रैक्टिस करने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो अब आपने ये करना है कि आपने इस पिक्चर की मदद से ये देखना है कि हर फिंगर का नाम है। जैसे ये देखें, स्मॉल फिंगर है तो ये पिंकी फिंगर है, और ये रिंग फिंगर, और इसके अलावा ये हमारी मिडल फिंगर है, और ये इंडेक्स फिंगर है, थंब। तो अभी इस पेज पे तो मैं आपको सिर्फ इनके नाम बता रही हूँ। आने वाले लेक्चर्स में, बल्कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपने इन फिंगर्स को यूज़ कैसे करना है। तो ये हमारा कीबोर्ड का व्यू है। मोस्टली कीबोर्ड्स ब्लैक कलर में होते हैं, तो मेरी स्लाइड का बैकग्राउंड कलर ब्लैक है, इस वजह से मैंने इसमें इस तरह का कीबोर्ड आपके लिए कैप्चर किया है। तो इसमें देखें, आपको अल्फ़ाबेटिक कीज़ यानी A to Z तक के लेटर्स एक ख़ास फॉर्म में नज़र आ रहे हैं। तो इसमें ये जो अल्फ़ाबेटिक कीज़ या बाकी नंबर कीज़ वगैरह होती हैं, ये हमने अपनी टाइपिंग में इनको याद करना होता है कि किस फिंगर के लिए कौन सा लेटर इस्तेमाल होगा। तो होम की मैंने उस कीबोर्ड में से आपके लिए अलहदा से सेपरेट कर ली है। इसमें राइट साइड पे एंटर का बटन है, वहाँ से लेके ये जो लेफ़्ट साइड पे कैप्स लॉक का बटन है, यहाँ तक इसको रखा है। बीच में से जो आपको ASDF और GH JKL और सेमीकोलन, ये कोटेशंस या सिंगल कोमा, ये हमारी होम की कहलाती है। एक तो आपने ये बात याद रखनी है कि एंटर के बटन से लेके कैप्स लॉक तक ये जो मैंने सेपरेट की है, ये हमारी होम की है। तो हमारा फोकस होम की के ऊपर है। अब इसमें ये देखें कि ASDF ये हमारे लेफ़्ट हैंड पे मौजूद फिंगर्स के लिए यूज़ होंगे। A स्मॉल फिंगर के लिए, S रिंग फिंगर के लिए, D मिडल फिंगर के लिए, F इंडेक्स फिंगर के लिए। सिमिलरली ये राइट हैंड के लिए सेमीकोलन है, ये स्मॉल फिंगर के लिए, L रिंग फिंगर के लिए, K मिडल फिंगर के लिए, J इंडेक्स फिंगर के लिए ये इस्तेमाल होंगे। फ़िलहाल आपने इनको याद रखना है। ये प्रैक्टिकली हम अपनी अगली वीडियो में करेंगे इंशाल्लाह। इसमें से देखें, ये बैक स्पेस बटन है, जिसका पर्पज़ होता है कि अगर आपने कीबोर्ड के थ्रू कोई टेक्स्ट एंटर किया है तो अब अगर आप उसको इरेज करना चाह रहे हैं तो फिर आप इस बटन को इस्तेमाल करेंगे। अब टेक्स्ट का मतलब कोई भी डाटा जो आप एंटर करेंगे और वो अल्फ़ा न्यूमेरिक होगा, या इन ईजी वर्ड्स हम कह देते हैं जो अल्फ़ाबेटिक्स हमारे होते हैं हम उनको टेक्स्ट बोलते हैं। और एंटर का बटन टाइपिंग करने के दौरान अगर आप नेक्स्ट लाइन पे जाना चाहते हैं तो फिर हम तब इस बटन को प्रेस करते हैं। उसके बाद है स्पेस बार। टाइपिंग करने के दौरान अगर आपने एक लेटर लिखा है और उसके बाद आप दूसरा लेटर लिखना चाहते हैं, दोनों में अगर आपने गैप देना है तो आप स्पेस बार यूज़ करेंगे। या अगर आपने एक वर्ड लिखा हुआ है, एक वर्ड के बाद आपने दूसरा वर्ड लिखना है, तीसरा लिखना है, इन सब में गैप देने के लिए आप इस्तेमाल करते हैं। अभी तक जो आपको बटन्स बताए गए हैं, ASDF ये आपने याद रखने हैं, सेमीकोलन LKJ ये आपने याद रखने हैं, एंटर बटन, बैक स्पेस बटन और कैप्स लॉक बटन ये आपने याद रखने हैं।
इस वीडियो में मैं ये बिल्कुल बेसिक बातें इसलिए बता रही हूँ क्योंकि मुझे ये कंप्यूटर एप्लीकेशन का कोर्स बिल्कुल स्टार्ट से करना है। मुझे मालूम है कि आप में से बहुत सारे लोगों को ये सब कुछ इसमें से काफ़ी कुछ पहले से पता होगा, लेकिन हम चूँकि बेसिक कंप्यूटर सीख रहे हैं इस वजह से ये इन सब बटन्स का बताना आपको ज़रूरी है। इसके अलावा कंप्यूटर एप्लीकेशन की प्लेलिस्ट में कीबोर्ड के बारे में मैंने जो डिटेल में एक लेक्चर रखा हुआ है वो आप देख सकते हैं कि कीबोर्ड क्या है और इसका पर्पस क्या है। तो इसमें मैं आपको टाइपिंग से रिलेटेड ही बताऊंगी सब कुछ। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो और इस वीडियो से आपको कोई इन्फॉर्मेशन मिली हो जो आपके लिए नई हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और इसको शेयर भी करें ताकि ये वीडियो दूसरों तक भी पहुंचे और उनकी इन्फॉर्मेशन में भी इजाफे का ज़रिया बने। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है, अच्छी लगी है, मेरे चैनल का मकसद भी आपको अच्छा लगा है, तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन के बटन को भी ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियोस भी आपको मिलती रहें। तो अगली वीडियो तक के लिए, अगले लेक्चर तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।